ന്യൂസ് വേണ്ടായിരുന്നു. ബാബറി മസ്ജിദ് തകർത്തതിന് പിന്നിലെ ഗൂഢാലോചന മുൻ പ്രധാനമന്ത്രി നരസിംഹറാവുവിനും എൽ കെ അദ്വാനിക്കും അറിയാമായിരുന്നുവെന്ന റിപ്പോർട്ട്. കോബ്ര പോസ്റ്റ് നടത്തിയ ഒളിക്യാമറ ഓപ്പറേഷനിലാണ് ഈ കാര്യം പുറത്തു വന്നത്. റാവുവിനും അദ്വാനിക്കും പുറമെ യു പി മുഖ്യമന്ത്രിയായിരുന്ന കല്യാൺ സിംഗിനും ഉമാഭാരതിക്കും ഗൂഢാലോചന അറിയാമായിരുന്നുവെന്നും കോബ്ര പോസ്റ്റ് വ്യക്തമാക്കുന്നു. കോബ്ര പോസ്റ്റ് മതികൾ ദില്ലിയിൽ ഇപ്പോൾ വാർത്താസമ്മേളനം നടത്തുകയാണ്. തത്സമയ സംപ്രേഷണത്തിലേക്ക്. For the first time, there is evidence that the CBI has been prosecuting this case for 22 years and they haven't really got anywhere. For the first time, you will see Hindu outfits, VHP and Shiv Sena. Basically, the conspiracy was hatched at several levels. There were several conspirators in the conspiracy. They were working at it for many months prior to December 6, 1992. So it was not a spontaneous act by frenzied car sevaks, as we are led to believe. ये एकदम से हो गया है सब ऐसा. देर वॉज नथिंग लाइक दैट. इट वॉज प्लैंड, इट वॉज इंस्पायर्ड विद. देर वॉज अ बलिधानी जत्था और सुसाइड स्क्वाड ऑलमोस्ट लाइक अ फिदाई यूनिट विच वॉज फॉर्म्ड बाई ट्रेन्ड आर एस एस काडर. द बजरंग दल, द यूथ विंग ऑफ द वी एच पी हैड इट्स ट्रेनिंग इन सारखेज इन गुजरात, वाइल द शिवसेना ट्रेन्ड इट्स काडर इन भिंड मोरिना. द ट्रेनिंग रेजिमेन included imparting skills such as climbing taller structures with the help of grappling hooks, ropes, digging earth and implements like pickaxes, apart from regular drills and exercises. Traditional implements such as hammers, pickaxes, spades, sabbals and other tools were put to use to pull down, and they were trained in their use. एक संकल्प दिलाया गया, एक ओथ एडमिनिस्टर किया गया कार्सिवो के सामने, जिसमें कि फ्रंटलाइन लीडर एल के अडवाणी, मुरली मनोहर जोशी, अशोक सिंगल, गिरिराज किशोर, आचार्य धर्मेंद्र भी थे और लोगों के अलावा. संकल्प ये हुआ था रामकथा मंच से कि राम मंदिर बनेगा वहां पे और ढांचा ध्वस्त होगा, और ये संकल्प कराया था रामविलास वेदांति ने. तो ये जो बात कह रहे हैं कि हमको पता ही नहीं था कहां से क्या हो गया, ये सब गलत है. संकल्प इन लीडर ने खुद ही लिया. वी एच पी कॉबल टूगेदर अ बैंड ऑफ 1200 आर एस एस वर्कर्स from the respective 1200 लोगों को इकट्ठा किया VHP ने, और this formation was given the name of लक्ष्मण सेना नाम रखा गया. कुछ ही दिन पहले बना गया, उसका नाम लक्ष्मण सेना रखा गया, और उसका नारा था जय शेष अवतार, कि हम तीन बार ये नारा लगाएंगे और हमारी टुकड़ियां निकल पड़ेंगी ध्वस्त करने के लिए. इसको कोई अथॉरिटी को इसका कुछ पता नहीं था कि ये लोग कौन थे क्या थे. शिवसेना भी लगी हुई थी इसमें, और उसके लोगों उन्होंने प्रताप सेना का वहां पे गठन किया था. प्रताप सेना के लोग उसमें लगे हुए थे. द आर एस एस वी एच पी बजरंग दल कंबाइंड हेल्ड अ सीक्रेट मीटिंग एट हिंदू धाम एट अयोध्या अ डे बिफोर द डेमोलिशन. द मीटिंग वॉज अटेंडेड बाय अशोक सिंगल, विनय कटियार, डालमिया, मोरोपान पिंगले, महंत अवैद्यनाथ, एंड इट वॉज डिसाइडेड इन द मीटिंग दैट द बाबरी मस्जिद हैड टू बी ब्रॉट डाउन. द आर एस एस एंड बीजेपी हैड हेल्ड अ सीक्रेट मीटिंग इन हनुमान बाग, which was attended by Sheshadri from the RSS, all senior leaders of the BJP present at Ayodhya, Vinay Katiyar, Uma Bharati and L.K. Advani. Shiv Sena ki purani gutti chal rahi thi. November 92 mein Jai Bhagwan Goel, Murishwar Sabe, Satish Pradhan, Mr. Dighe, others ne strategy banai to how to demolish the structure at Ayodhya. Both Balasaheb Thackeray and Raj Thackeray kept a close watch on those activities. Shiv Sena ki log had even planned to use dynamite as plan B if traditional methods failed. In traditional toolon ke alawa, Bihar team had come equipped with petrol bombs. There is a person there, petrol bomb ka use bhi hua hai, lekin wo fizzle out ho gaya. Bahut sare usme antique artifact, ek Mirbaki ka plaque aur kai sare artifact nikle. Usme se ek banda Pawan Pandey usko bechna bhi chahta. Agar hamare paas rakhe hue aap koi khareedar mile to aap bataiye. इस तरह की तमाम बातें आप बोलेंगे. कल्याण सिंह का एंटायर एपिसोड है कि वो कहते हैं हमको पता नहीं, हमको एकदम से हो गया. अब वो 5 दिसंबर को उनको स्वस्थ रूप से चीफ मिनिस्टर ऑफ यूपी को 5 दिसंबर को रामविलास वेदांती कहते हैं कि कैटेगोरिकली हमने कन्वे कर दिया था उनको. उनका कोर्ट सुनिए. 5 दिसंबर की रात को कल्याण सिंह के पास समाचार भेज दिया गया था, और उसमें यह कहा गया था कि यदि आवश्यकता पड़ती है तो ढांचा भी तोड़ दिया जाएगा. आपको क्या भूमिका निर्वाह करनी है आप विचार कर लीजिए. इट इज ऑल्सो लर्न दैट कल्याण सिंह एट वन पॉइंट मेड हिज माइंड टू रिजाइन इन द मॉर्निंग ऑफ दिसंबर 6 व्हेन ही केम टू नो दैट द असॉल्ट हैड स्टार्टेड. लेकिन
एचपी शेषाद्री मुरलीमनोहर जोशी पर्सुएडेड हिम टू डिले हिज रेजिग्नेशन टिल द मॉस वाज रेज्ड डाउन एंड अ चबूतरा मेड टू इंस्टॉल द आइडल्स बिकॉज अदरवाइज दे फियर्ड दैट द प्रेसिडेंशियल रूल विल ब्रिंग इन द आर्मी ऑन द साइड. एक और बहुत ही अटेम्प्ट हुआ था 1990 में, आपको मालूम है जब कार सेवकों पर फायरिंग हुई, तो साक्षी महाराज क्या कह रहे हैं उस इंसिडेंट के बारे में कि कैसे बीएचपी के अशोक सिंघल वामदेव महाराज जो कि साधु संत का वहां पे संचालक जो उसको मंच के अध्यक्ष थे उनसे आके बोला कि जब तक बलिदान नहीं देंगे रोक तो आंदोलन उग्र रूप से उठेगा नहीं, और इसलिए जबकि संत सम्मेलन ने पास कर दिया था कि अब कोई नहीं जाएगा, फिर दोबारा कार सेवक गए और उसमें फिर यह फायरिंग हुई. और आपके धर्मेंद्र सिंह गुर्जर जो बजरंग दल के थे उसमें बोलते हैं, अच्छा आप लोग सब बोलेंगे कि ये ऐसे मतलब कैसे बोल गए ये लोग सब जो अपने ही बारे में अपने कोई इंक्रीमेंट कर रहे थे, कि हमें ज़्यादातर ये लगा इन लोगों की बातचीत सुन के और रिपोर्टर से बात करके कि इन लोग की मानसिकता ये है कि इतना 25 साल गुजर गए, हम लोग कोर्ट कचहरी के चक्कर लगा रहे हैं, आंदोलन में जिन जिन्होंने हमको यूज़ किया वो उधर चले गए, तो बहुत ही एक साइकोलॉजी थी एकदम उगलने की कि हमें ये सब बताना है, कोई तो आया हमारे पास पूछने के लिए कि हमारे कितनी बड़े योगदान थी, तो इस मेंटल जो उनका रूप था इसमें ये सब इन्होंने काफ़ी कुछ रिवील किया. और जहाँ तक बात है कि ये महत्वपूर्ण क्यों है, आप लोग सबको पता है कि ये जहाँ तक मेरा कहने का है कि ये जेनेसिस है रिसेंट डिकेड्स में राम जन्मभूमि मूवमेंट किस तरह से कम्युनल एटमॉस्फेयर क्रिएट किया गया और उसके कारणवश कितने सारे और इंसिडेंट हुए और अभी तक हुए हैं इंडिया में, और उस इंसिडेंट को आप देख लीजिए 24 साल हो गए अभी तक उस इंसिडेंट के जो लोग रिस्पॉन्सिबल थे दे हैव नॉट बीन हेल्ड अकाउंटेबल, अभी तक केस चल रहा है. अगर 20 24